Hello everyone. Today we are starting a new chapter, change in profit sharing ratio and goodwill. So change in profit sharing ratio and goodwill chapter is there. So we are starting that chapter beta. In that chapter, first topic is there. What do you mean by reconstitution of a firm? So reconstitution of a firm means whenever there was changes in the agreement between the partners, that is called reconstitution. Suppose I am saying Janvi, Lovely and Tanisha, these three were the partners. They have started their business with the ratio 3-1. So reconstitution of a firm, I am saying Janvi, Lovely and Tanisha had started a business and their ratio is 3-1. Now what happened? Problems happen. Due to that, Janvi is not coming to the business regularly. So Lovely and Tanisha is doing the work regularly and they are asking, they want more profit. So due to that, Janvi also agree, as they are doing more work, so they are ready to change the profit sharing ratio. So now they are going to change the ratio. Instead of 3-1, now they are going to make it equally. So due to any of the reason, whenever there was changes in the partnership deed, so that is called reconstitution of a firm, or profit sharing ratio whenever is going to change, so that is called reconstitution of a firm, which is also called reorganization, restructuring, reshuffling, streamlining. These are the other names of reconstitution. So if in exams they are asking, what do you mean by streamlining? So streamlining means whenever there was changes in the profit sharing ratio. So whenever there was changes in the profit sharing ratio, so that is also called streamlining, that is also called reshuffling, and that even is called restructuring and reorganization of a partnership. So clear, Vita? What is reconstitution? Because it is 1 mark's important question. Anyone can repeat what is reconstitution of a firm? Yes, any changes in the agreement of profit sharing ratio. Whenever there was changes in the agreement, and that agreement is changes for their profit sharing ratio, so that is called reconstitution. So aap bata sakte ho kab kab agreement profit sharing ratio ka change ho sakta hai? कब कब हमारा प्रॉफिट शेयरिंग रेशो चेंज हो सकता है? जब एक रीज़न तो मैंने ही बता दिया कि आप लोग पुराने पार्टनर्स एक जितने हो, बस ड्यू टू एनी ऑफ द रीज़न यू वांट टू चेंज योर रेशो. सेकंड, जब किसी नए पार्टनर का एडमिशन हुआ बिजनेस में, तब वो चेंजेस करना चाहता है रेशो का. थर्ड, जब कोई पार्टनर की रिटायरमेंट हो गई है तो वो अब जा रहा है, तो फिर प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में चेंज हो जाएगा. या अचानक से किसी पार्टनर की डेथ हो गई तो प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में चेंजेस हो सकते हैं. तो किसी भी कारण से जब भी प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में चेंजेस होगी तो उस चीज़ को क्या कहा जाता है? रिकॉन्स्टिट्यूशन ऑफ अ पार्टनरशिप. जिसमें एक टॉपिक देखो आपको लाइन में दिया है, इंसॉल्वेंसी और एमलगमेशन को भी रिकॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है. ये एग्जाम्पल हैं. क्वेश्चन आता है, गिव एन एग्जाम्पल ऑफ रिकॉन्स्टिट्यूशन. तो रिकॉन्स्टिट्यूशन कब कब होता है? चेंज इन प्रॉफिट शेयरिंग रेशो, जो अभी हम पढ़ रहे हैं, स्टार्ट कर रहे हैं. सेकंड, एडमिशन ऑफ अ पार्टनर, जो इसके बाद पढ़ेंगे. रिटायरमेंट एंड डेथ ऑफ अ पार्टनर, ये सारी चीज़ें अभी आप न्यूमेरिकली पढ़ोगे कि कब कब आपकी डीड चेंज होती है, एग्रीमेंट चेंज होता है. या ड्यू टू इंसॉल्वेंसी ऑफ अ पार्टनर, जैसे मैं कह रही हूँ यही तीन पार्टनर थी, जानवी, लवली और तनीषा. तो इनमें से एक कोई पार्टनर बिल्कुल इंसॉल्वेंट हो गया है, उसकी पर्सनल प्रॉपर्टी वगैरह सब बिक गई है, वो लॉस में चला गया है, तब बाकी पार्टनर्स उसको बिजनेस से निकालना चाहते हैं. तो अब वो बिजनेस से जा रहा है तो बचे हुए पार्टनर बिजनेस चलाएंगे, तो उस सिचुएशन में भी आपका डीड चेंज हो जाएगा, तीन की जगह दो पार्टनर हो गए, तो उसको कहा जाता है इंसॉल्वेंसी ऑफ अ पार्टनर, व्हेन एनी ऑफ द पार्टनर बिकम बैंकरप्ट. ठीक है. एंड देन लास्ट इज एमलगमेशन ऑफ टू पार्टनरशिप फर्म. एमलगमेशन क्या होता है? जैसे एक इनकी बिजनेस चल रही है, जानवी, लवली और तनीषा, दूसरा आशी, पलक और समीक्षा का बिजनेस चल रहा है. तो ये दो बिजनेसमैन, दो बिजनेस, एक ही जैसे बिजनेस इन लोग दोनों करते हैं. तो अब इन दोनों बिजनेस लोगों वालों को अपना बिजनेस क्या करना है? मर्ज करना है, कंपटीशन खत्म करना है
और इन लोग मर्ज कर कर एक कॉमन बिजनेस बना ले रहे हैं। तो इस चीज़ को जब दो कॉमन बिजनेस मर्ज होकर एक बिजनेस बन जाता है तो उसको कहा जाता है एमलगमेशन ऑफ अ पार्टनरशिप। टेल मी नाउ दिस मीनिंग एंड एग्जाम्पल्स एंड कंसेप्ट, वॉट एवर आई टॉट टिल नाउ इट इज़ क्लियर टू एवरी वन। सो नाउ वॉट एवर पिक आई हैड सेंड यू अंडर दैट सी वेज ऑफ रिकॉन्स्टिट्यूशन ऑफ अ पार्टनरशिप फॉर्म, जो अभी मैंने आपको समझाया। वॉट आर दी वेज वेन द रिकॉन्स्टिट्यूशन ऑफ अ पार्टनरशिप फॉर्म कैन बी डन। सो पार्टनरशिप इज कॉमनली नोन एज एन एग्रीमेंट बिटवीन टू और मोर पार्टनर्स। सो यू आर नोइंग द मीनिंग ऑफ पार्टनरशिप। वॉट डू यू मीन बाय पार्टनरशिप? वेन देयर वॉज चेंजेस इन एन एग्रीमेंट बिटवीन दी पार्टनरशिप और वेन दी टू और मोर देन टू persons want to make a common business, start a common business, they want to work for a common goal, so that firm, that institution, that is called partnership. जहाँ पे they are working for all or anyone can work for all, that is called partnership. तो ये पहले definition दी है। Now ways of reconstitution मतलब कब कब reconstitution होता है। तो reconstitution पहली point है change in profit sharing ratio. चेंज इन प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो, नाउ एनी वन कैन रिपीट वॉट डू यू मीन बाई चेंज इन प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो बेटा? ओके, व्हेन द एग्जिस्टिंग पार्टनर वॉन्ट टू चेंज देयर प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो इज कॉल्ड रिकॉन्स्टिट्यूशन ऑफ अ पार्टनरशिप, फर्स्ट एग्जाम्पल। सेकेंड एग्जाम्पल, एडमिशन ऑफ अ न्यू पार्टनर। एडमिशन ऑफ अ न्यू पार्टनर एनी वन कैन एक्सप्लेन? वॉट डू यू मीन बाय एडमिशन ऑफ अ पार्टनर? Yes, when new partner enters in a business, that is called admission of a partner. Then third, retirement of a partner. Anyone please explain what is retirement of a partner? When partners retires from the business. So retirement, कोई बता सकता है किस किस कारण से retirement होती है? Yes, due to age, good. Any other? Due to conflicts between the partners, good. Any other point? Due to age, due to conflict. या ड्यू टू हैविंग एनी डिसेबिलिटी टू अ पार्टनर। कोई पार्टनर अगर बीमार भी हो जाता है देन ऑल्सो ही इज़ आस्किंग फॉर दी रिटायरमेंट। या आजकल जैसे वॉलेंट्री रिटायरमेंट भी होते हैं। वॉलेंट्री रिटायरमेंट मीन्स अपनी इच्छा से ही हम कह रहे हैं कि अब हम काम नहीं करना चाहते, थक चुके हैं अपनी लाइफ से, वर्कआउट कर करके, ड्यू टू दैट आई वॉन्ट टू रिटायर। सो दैट इज़ ऑल्सो अ केस ऑफ रिटायरमेंट। आ गई बात समझ में बेटा, रिटायरमेंट के क्या क्या केसेस होते हैं? डेथ, ऑल आर नोइंग डेथ कभी भी हो सकती है। तो इफ एनी पार्टनर डाइज ड्यू टू दैट ऑल्सो देयर वॉज चेंजेस इन द प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो। देन इंसॉल्वेंसी ऑफ अ पार्टनर, अभी मैंने समझाया, कोई बता पाएगा बेटा वॉट इज इंसॉल्वेंसी ऑफ अ पार्टनर? येस, वैन एनी ऑफ द पार्टनर बिकम इंसॉल्वेंट, सो देन ऑल्सो देयर वॉज चेंज इन द डीड, सो दैट इज एन एग्जाम्पल ऑफ रिकॉन्स्टिट्यूशन ऑफ अ पार्टनरशिप। Then amalgamation of two firm, who is able to explain now? Good. Merging of two business, same two business are going to merge, that is called amalgamation of two partnership firm. So these things are clear now, meaning and examples are clear. Now goodwill, what is goodwill? Tell me. Last year आपने पढ़ा था, asset दो type के होते हैं, एक होता है tangible asset, एक होता है intangible asset. जिसमें आपने इंटेंजिबल असेट में मेन एग्जांपल याद करा था गुडविल, तो मीनिंग भी समझाया था। गुडविल क्या होती है बस मुझे बताओ, गुडविल का मतलब क्या होता है? गुडविल मींस रेप्यूटेशन ऑफ अ बिजनेसमैन। बिजनेस की कितनी रैपो है मार्केट में, दैट इज़ कॉल्ड गुडविल। जैसे मैं कह रही हूँ कि आर्या ने एक बिजनेस स्टार्ट करा है, ठीक है, आर्या ने अपने खुद का एक बिजनेस स्टार्ट करा है। तो जब बिजनेस चालू करते हैं तो बिजनेस की रेप्यूटेशन कुछ नहीं होती, क्योंकि नोबडी इज़ नोइंग दिस बिजनेस। जब धीरे धीरे उसके बिजनेस को सब लोग जानने लगेंगे, बीना में हर पर्सन जानने लगेगा और तारीफ करने लगेगा, नहीं आर्या की शॉप से बहुत अच्छा सामान मिलने लगा है, तो धीरे धीरे ज़्यादा कस्टमर्स उसके पास जाएंगे। और जब ज़्यादा कस्टमर्स उसके पास जाएंगे तो उसकी सेल बढ़ेगी, सेल बढ़ेगी तो उसकी प्रॉफिट बढ़ेगी, और जैसे जैसे प्रॉफिट बढ़ेगा तो उसकी गुडविल बढ़ती जाएगी, मतलब मार्केट में उसकी रेप्यूटेशन बढ़ती जाएगी। सो रेप्यूटेशन मींस व्हाट? व्हेन प्रॉफिट इज इंक्रीजिंग ऑफ एनी ऑफ द पार्टनरशिप फर्म, सो व्हेन प्रॉफिट इंक्रीजेस, सो दैट इज कॉल्ड रेप्यूटेशन और दैट इज कॉल्ड गुडविल।
आ गई चीज समझ में, गुडविल क्या होती है बेटा? फ्रॉम द बुक इन दैट दे हैव मेंशन वन पॉइंट, गुडविल इज एन इंटेंजिबल असेट ऑफ अ कंपनी. इंटेंजिबल असेट बिकॉज रेप्यूटेशन कैन नेवर बी सीन, ओनली इट कैन बी वैल्यूड इन टर्म्स ऑफ मनी. Due to that, it is an intangible asset of a company that is obtained by a strong brand name. जो strong brand name से develop होती है, जैसे Reliance. Reliance इतनी अच्छी brand name बन चुकी है Tata कि उनके नाम से लोग product खरीदते हैं, कोई नहीं उनकी inquiry करता कि इनने नया product launch किया तो अच्छा नहीं होगा, because उनकी brand name अच्छी बन चुकी है. So means उनकी repo market में बन चुकी है. तो due to its strong brand name, more customers are entering in their business. तो ज़्यादा से ज़्यादा customers उनके business में आते हैं. Good employees relation, उन लोगों का relation अपने employee के साथ भी अच्छा रहता है. जिनकी goodwill high होती है तो वो अपने employee के साथ अच्छा relation रखते हैं, अपने customers के साथ अच्छा relation रखते हैं. न्यू टेक्नोलॉजीज उनको ला कर देते हैं, उनका जो बिजनेस एक अच्छे एनवायरमेंट में अच्छी लोकेशन में है और वो हर चीज़ से बैलेंस्ड है उनका बिजनेस, देन ओनली उनकी रैपो मार्केट में बढ़ती है. एंड ड्यू टू दैट व्हेन रैपो इज इंक्रीजिंग दैट मींस गुडविल इज इंक्रीजिंग ऑफ दैट बिजनेस. क्लियर व्हाट इज गुडविल? ओके, सो नाउ नेक्स्ट टॉपिक, कैरेक्टरिस्टिक और फीचर्स ऑफ गुडविल. What are the characteristics and what are the features of goodwill? So first characteristic they have given us that goodwill is an intangible asset. Goodwill is an intangible asset means anyone can explain this point now beta? Why it is an intangible asset? Because it cannot be seen, it cannot be touched, it can only be feel. Because जब हमारी market में repo बढ़ती जाती है सो हमें पता लग जाता है दैट वी आर नोन बाय मेनी ऑफ द पर्संस, सो एट दैट टाइम वी आर अंडरस्टैंडिंग दैट आर गुडविल इज इंक्रीजिंग. तो गुडविल मींस इट इज एन इंटेंजिबल असेट व्हिच कैन नॉट बी सीन, व्हिच कैन नॉट बी टच, बट देयर फीलिंग, वी आर फीलिंग दैट आर रैपो इज इंक्रीजिंग इन द मार्केट, आर प्रॉफिट इज इंक्रीजिंग इन द मार्केट. ड्यू टू दैट वी आर सीइंग दैट आर गुडविल इज इंक्रीजिंग. सेकेंड पॉइंट, नो एग्जैक्ट वैल्यू. नो एग्जैक्ट वैल्यू, कोई गुडविल की एग्जैक्ट वैल्यू बता सकता है अपने बिजनेस की? नहीं, मेरी रेप्यूटेशन 2 लाख रुपए से बढ़ गई है, मेरी रेप्यूटेशन 3 लाख रुपए से बढ़ चुकी है, कोई भी नहीं कर सकता. इट इज़ फ्लक्चुएटिंग, एवरी मोमेंट इट इज़ फ्लक्चुएटिंग. आज के दिन मेरे पास ज़्यादा कस्टमर्स आ गए तो मैं सोचूंगी मेरी मार्केट में नोन वैल्यूज़ बढ़ गई हैं, और एक भी कस्टमर नहीं आया दैट मीन्स मेरी गुडविल कम हो गई है. So we can't say. So it is not having any exact value. Goodwill is not having exact value. It is just estimated. Then third, no independent existence. No independent existence means goodwill exists due to the firm. मतलब goodwill तभी बनती है जब कोई business होता है. जब business होगा तभी goodwill बनेगी. And enjoys no separate identity. और उसकी कोई अलग से identity नहीं होती, क्योंकि वो तो फिर बिजनेस के नाम से हमारी रैपो बढ़ रही है, तो इसीलिए गुडविल की कोई फिर अलग से सेपरेट आइडेंटिटी नहीं होती. अ फर्म मे और मे नॉट हैव एनी गुडविल, बट द गुडविल विल ऑलवेज हैव अ सब्सटेंशियल ऑर्गेनाइजेशन बैकिंग इट. तो हम ये नहीं कहेंगे कि फर्म के पास कोई असेट है गुडविल, मगर गुडविल अपने आप बढ़ेगी जब हमारा बिजनेस बढ़ेगा. तो धीरे धीरे ड्यू टू ऑर्गेनाइजिंग एंड रनिंग आर बिजनेस प्रॉफिट इज इंक्रीजिंग, दैट वी आर सेइंग आर गुडविल इज इंक्रीजिंग. आया बेटा समझ में? देन अट्रैक्टिव फोर्स. अट्रैक्टिव फोर्स क्या है? गुडविल को एक अट्रैक्टिव फोर्स भी कहा गया है, क्योंकि कस्टमर्स अट्रैक्ट होते हैं अगर हमारे बिजनेस में तो हमारी गुडविल बढ़ेगी. कोई इस चीज़ को रिलेशन बता सकता है कैसे कस्टमर्स बढ़ेंगे तो गुडविल बढ़ेगी? यस, गुड बेटा. When customers will increase, then automatically our sale will increase, our income will increase, and profit will be going to increase. So indirectly, goodwill will also increase. Enhanced profit. Enhanced profit means goodwill attracts customer, customers attracts profit. Due to customers, our profit is increasing. So it is one signal, it is one sign to increase our profit with the help of goodwill. Then sale with business. Goodwill business के साथ बिक जाती है. अगर हम अपना business बेचेंगे तो हमारी goodwill भी बिक जाएगी.
ये सही है कि नहीं है बताइए, क्योंकि देखो हमारी इनकम बढ़ती है हमारे बिजनेस से, और अगर हम अपना बिजनेस बेच देंगे तो अब हमारे पास प्रॉफिट ही नहीं रहेगा, और जब हमारे पास प्रॉफिट ख़त्म हो जाएगा आने का सोर्स, दैट मींस मार्केट में हमारी नोन वैल्यू भी कम हो जाएगी, तो गुडविल भी हमारी कम होने लगेगी। सो सेल्स विद बिजनेस, अगर बिजनेस बेच देंगे तो हमारी गुडविल भी ख़त्म होने लगती है। अब जैसे एक एग्जाम्पल सा एग्जाम्पल देती हूँ, रिलायंस वाले अगर बाई चांस अपना बिजनेस टाटा वालों को बेच दें, पूरा का पूरा पॉसिबल नहीं है, बस जस्ट गिविंग एन एग्जाम्पल, कभी ये चीज़ हो नहीं सकती बिकॉज दे आर दी रिचेस्ट पर्सन ऑफ द कंट्री। सो अगर बाई चांस ऐसा होता है तो फिर रिलायंस वाले की रैपो मार्केट में बचेगी कि टाटा वाले की इंक्रीज हो जाएगी, क्योंकि उनने उसका बिजनेस खरीद लिया, तो रिलायंस की गुडविल ऑटोमेटिकली क्या हो गई, खत्म हो गई। तो दिस कैरेक्टरिस्टिक इज देयर, इफ वी आर सेलिंग आर बिजनेस दैट मीन्स वी आर सेलिंग आ गुडविल ऑल्सो, हमारी गुडविल भी बिक जाएगी। क्लियर दिस बेटा? देन नेक्स्ट पॉइंट, फैक्टर्स अफेक्टिंग वैल्यू ऑफ गुडविल, मार्केट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आउट ऑफ दिस इनडायरेक्ट वे दे आर आस्किंग केस स्टडी, वो आपको स्टोरी बना के बता देंगे कि हमारा बिजनेस की मैनेजमेंट बहुत अच्छी है, हमारे बिजनेस की प्रोफिशिएंसी अच्छी है, हमारे बिजनेस की एबिलिटी अच्छी है, तो बताओ कौन सा फैक्टर यहाँ अफेक्ट कर रहा है। मतलब उनने स्टोरी में आपको ये पूरी पॉइंट्स लिख के दे दी हैं, तो आपको अंदर का मैटर बहुत ईजिली मालूम होना चाहिए, देन ओनली यू आर एबल टू हाईलाइट दी मेन हेडिंग। मेन हेडिंग आंसर यू हैव टू गिव, सो दैट मेन हेडिंग आंसर इफ यू आर नोइंग दी मीनिंग देन ओनली मेन हेडिंग यू कैन गिव। सो ड्यू टू दैट आई एम सेइंग यू शुड नो दी मेन हेडिंग्स, टू अंडरस्टैंड दी मीनिंग्स केयरफुली व्हाट आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन नाउ। फर्स्ट टॉपिक इज फैक्टर्स अफेक्टिंग गुडविल, मीन्स कौन कौन से कारण है ड्यू टू विच आर गुडविल इज चेंज, आइदर इंक्रीज और आइदर डिक्रीज, बट वॉट आर दी रीजन्स ड्यू टू विच आर गुडविल इज गोइंग टू इंक्रीज और डिक्रीज, दैट इज कॉल्ड एज द फैक्टर्स अफेक्टिंग वैल्यू ऑफ गुडविल। सो फर्स्ट पॉइंट फॉर दैट इज एडवेंटेजियस लोकेशन। एडवेंटेजियस लोकेशन मीन्स हमारा बिजनेस किस एरिया में है, अगर हमारा बिजनेस सेंटर ऑफ द मार्केट में है, मेन मार्केट में है, तो उससे हमारे बिजनेस को फ़ायदा होगा। जैसे एग्जाम्पल, मैंने कोई बिजनेस खोला, मैंने आज सेंटर ऑफ द मार्केट में एक नई दुकान खोली, तो कस्टमर्स आएंगे जाएंगे तो ऑटोमेटिकली उनका ध्यान मेरी दुकान में भी आएगा और वो अपने आप आ जाएंगे, तो मुझे एडवर्टाइजमेंट एक्स्ट्रा करने की ज़रूरत नहीं है। बट अगर मेरी लोकेशन एकदम ऐसे एरिया में है आउट ऑफ द सिटी वेयर नो पर्सन इज़ नोइंग, तो नो पर्सन इज़ नोइंग अबाउट माई न्यू बिजनेस ऑल्सो, फॉर दैट आई हैव टू डू स्पेशल एडवर्टाइजमेंट। सो लोकेशन अफेक्ट्स द बिजनेस प्रॉफिट एंड बिजनेस प्रॉफिट अफेक्ट्स द गुडविल। So, first point is advantageous location. Clear this point. Second point is efficient management. Efficient management means whatever managers, workers, assistant we are having, and even the part business owner, who all are working is a business. How they are working? उनके बीच में competition की भावना है, वो अपने profession में perfect हैं, उनमें ability है हर काम करने की, वो अपने चीज़ों को अच्छे से, अपने मैनेजमेंट को, अपने एम्प्लॉयज़ को एज अ रिसोर्स पर्सन उनको मैनेज प्रॉपरली कर ले रहे हैं, तो जहाँ पे ये छोटे छोटे फैक्टर्स का ध्यान दिया जाएगा तो ऑटोमेटिकली वो बिजनेस की प्रोग्रेस होगी होगी, तो दैट इज़ कॉल्ड एफिशिएंट मैनेजमेंट। क्लियर? देन नेक्स्ट इज लाइफ स्पैन ऑफ अ बिजनेस। लाइफ स्पैन ऑफ अ बिजनेस मतलब कितने टाइम पीरियड के लिए हम अपना बिजनेस चला रहे हैं। अगर आप अपना बिजनेस बस टेम्प्ररी बेसिस के लिए खोले हो तो आपके पास कोई कस्टमर्स नहीं आएंगे, बट अगर आपने अपना बिजनेस लाइफ लॉन्ग खोला है, लंबे समय के लिए खोला है, तो जब हम अपना बिजनेस लंबे समय के लिए खोलेंगे तो कस्टमर्स के पास श्योरिटी है कि इन दुकान से ये प्रोडक्ट हमें हर बार मिलेगा, तो जब हमें ये प्रोडक्ट हर बार मिलेगा देन ओनली वी विल ट्राई टू यूज़ दैट। जैसे कई बार क्या होता है, मार्केट में हम कहीं जाते हैं तो दुकानदार कहता है ये नई ब्रांड का माल आया है, और अगर हम बाई चांस वो लेकर भी आ गए क्योंकि उसकी पैकिंग वैकिंग बहुत अच्छी है तो वी हैव परचेज, बट नेक्स्ट टाइम हम गए तो वो कह रहे हैं नहीं वो तो एक ही बार मिला, वो ने फॉर्म ही बंद कर ली, तो हमारा ट्रस्ट ऐसे बिजनेस मैन से ख़त्म हो जाता है। नेक्स्ट टाइम अगर मार्केट में कोई न्यू प्रोडक्ट लॉन्च होगा तो हम उसको सबसे पहले यूज़ नहीं करना चाहेंगे,
पहले हम देखेंगे कि वो अब नेक्स्ट टाइम भी मार्केट में आ रहा है, उसकी एडवर्टाइजमेंट हो रही है कि नहीं हो रही, देन ओनली वी आर गोइंग टू ट्राई। इसीलिए हम जो भी प्रोडक्ट खरीदते हैं हम ब्रांड देखकर खरीदते हैं कि हाँ ये ब्रांड मार्केट में बहुत सालों से चल रही है, तो हम उन प्रोडक्ट्स को यूज़ कर लेते हैं। अदरवाइज न्यू न्यू मार्केट में जो नई नई कंपनीज लॉन्च होती हैं हम तुरंत उनके प्रोडक्ट्स यूज़ नहीं करते हैं बिकॉज वी आर नॉट ट्रस्टिंग ऑन दैट कंपनीज। सो दैट इज़ लाइफ स्पैन ऑफ अ बिजनेस। इफ योर बिजनेस इज हैविंग लॉन्ग लाइफ दैट मीन्स यू आर हैविंग बेटर रेप्यूटेशन बिकॉज कस्टमर्स आर अट्रैक्टिंग ओनली दोज बिजनेस वो आर हैविंग बिग लाइफ स्पैन, जो बिजनेस पुराने होते हैं और जो कॉम्पिटिशन फेस करते हैं उन्हीं की गुडविल अच्छी होती है। क्लियर दिस ऑल्सो? देन नेक्स्ट, यूनिक पेटेंट राइट। वॉट डू यू मीन बाई पेटेंट राइट? एनीबडी इज नोइंग इट इज़ ऑल्सो वन ऑफ द इंटेंजिबल असेट विच कैन नॉट बी सीन और टच। येस, इट इज़ अ परमिशन लेटर ग्रांट बाय द रजिस्ट्रार ऑफिस दैट योर प्रोडक्ट डिज़ाइन शेप कलर quality will not be copied by any of the other firm. If other firm is copying your product, then you can file a case against that firm. So patent right is the permission right about the design of your product. Clear? तो unique patent right, अगर हमारे business की जो भी product हम बना रहे हैं उसकी patent right unique है, वो हमारे पास ही और किसी के पास भी नहीं है, तो बताओ कंपटीशन ज़्यादा रहेगा कि कम रहेगा? मोनोपोली पावर शी और ही इज़ हैविंग, क्योंकि यूनिक प्रोडक्ट वही बना रहा है तो उसकी डिज़ाइन की प्रोडक्ट कंपटीशन तो फिर मार्केट में वो फेस ही नहीं करेगा क्योंकि वो अकेला ही है बनाने वाला प्रोडक्ट। तो इससे उसकी गुडविल और बढ़ने वाली है क्योंकि वो प्रोडक्ट और मार्केट में कोई बनाने वाला नहीं है, तो कस्टमर्स की नीड है, कस्टमर्स उसी से खरीदेंगे, तो ऑटोमेटिकली गुडविल विल इंक्रीज। आ गई बात समझ में? देन आर नेक्स्ट पॉइंट इज बेटर कस्टमर सर्विस। बेटर कस्टमर सर्विस, जैसे देखो आजकल एक सिंपल सा एग्जांपल दे रहे हैं, जियो और एयरटेल, आइडिया। पहले अभी क्या हुआ था जब डीमोनेटाइजेशन हुआ था 2017 में, तो क्या फ्लरिश हो गया था? जियो फ्लरिश हो गया था। उनने हर स्कीम बहुत ही लो लेवल की रख दी थी, फ्री डेटा दे रहे थे सबको, बट अब धीरे धीरे उनने रेट्स बढ़ाने लगे। When they had increases the rate, तो अब उनके competition में Airtel और Idea भी आ गए हैं, उनसे ज़्यादा competitions देने लगे हैं। तो अब क्या हो रहा है बेटा, आपके according किसकी service better है? Whose service is better बेटा? We can't say to any of the company, क्योंकि हर customer की अपनी अलग अलग choice होती है। But हमने देखा है कि आजकल एयरटेल कितनी ज़्यादा फैसिलिटीज़ बताने लगे हैं कि एयरटेल सिम वाले आपका ये पे कर रहे हैं, वो पे कर रहे हैं, ये फैसिलिटी दे रहे हैं, पेटीएम फैसिलिटी, हर चीज़ की फैसिलिटी एक्स्ट्रा मिल रही है। तो ड्यू टू दैट वो क्या चाह रहे हैं, वो कस्टमर का ट्रस्ट जीतना चाह रहे हैं कि कस्टमर सब हमारी सिम हमारी ब्रांड यूज़ करने लगे, और जब वो बेटर सर्विस देंगे तो कस्टमर्स ऑटोमेटिकली उनके पास शिफ्ट होंगे क्योंकि उनका ट्रस्ट बढ़ता जाएगा, और जब कस्टमर्स किसी बिजनेस की साइड शिफ्ट हो जाते हैं तो उनका प्रॉफिट बढ़ने ही लगता है। आया समझ में? देन गुड एम्प्लॉय रिलेशन, ये कोई बता सकता है? ये तो सिंपल सी पॉइंट है, गुड एम्प्लॉय रिलेशन। गुड एम्प्लॉय रिलेशन का मतलब मालिक और उनके एम्प्लॉय जो उनके यहाँ सर्विस करते हैं उनके बीच में रिलेशन क्या होना चाहिए? फ्रेंडली रिलेशन होना चाहिए, अच्छा रिलेशन होना चाहिए। जैसे आजकल के लोगों ने कस्टमर, मालिक हो या उनके यहाँ काम करने वाला सर्वेंट हो, वो कोई डिफरेंस नहीं रखते हैं, वो दोनों एक दूसरे को एक जैसा लेवल समझते हैं। जब हम ऐसा काम करेंगे, एक जैसा लेवल देंगे उनको भी पूरे हक देंगे, हाँ यू कैन डू, अरे तुम तो हमारे जैसे हो, तुम हमारे बदले में डिसीजन ले लो, तो उनका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा, वो आपके ऊपर विश्वास करेंगे, वो कभी आपके साथ चीटिंग करने की कोशिश नहीं करेंगे। तो अगर हम अपने एम्प्लॉय को सारी फैसिलिटीज़ देंगे, उनकी सैलरी टाइम टू टाइम इंक्रीज़ करेंगे, हम उनको वर्किंग एनवायरनमेंट जहाँ वो काम कर रहे हैं वहाँ पे उनको लाइट, फ़ोन, मोबाइल, मेडिकल फैसिलिटी, टूरिज्म फैसिलिटी, हर चीज़ प्रोवाइड करेंगे, तो एम्प्लॉय हमसे खुश रहेगा। और जब हमारा एम्प्लॉय हमसे खुश रहेगा तो वो अच्छे से काम करेगा, अच्छे से काम करेगा तो ऑटोमेटिकली हमारा प्रॉफिट बढ़ेगा। आ गई ये पॉइंट भी समझ में? देन लाइसेंस पोजीशन। लाइसेंस पोजीशन इज़ ऑल्सो वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट थिंग। आई एम सेइंग हियर
आप लोग 30 स्टूडेंट्स हैं, 30 स्टूडेंट्स लोगों ने, 15 15 लोगों ने दो बिजनेस की फर्म खोली हैं, 15 लोग एक में पार्टनर हैं, दूसरे में 15 लोग पार्टनर्स हैं, तो मगर एक बिजनेस वालों ने लाइसेंस लिया है, एक बिजनेस वालों ने लाइसेंस नहीं लिया है, बताओ कौन फ्लरिश करेगा? यस द पर्सन और द फर्म, यस द फर्म हु आर टेकन अ लाइसेंस, बिकॉज लाइसेंस इज अ श्योरिटी दैट योर बिजनेस इज अ लीगल बिजनेस, एंड इफ यू आर नॉट हैविंग लाइसेंस देन नो श्योरिटी टू द कस्टमर्स, सो दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द रीजन विच अफेक्ट्स द गुडविल. देन मोनोपोली पावर, मोनोपोली का मतलब क्या होता है? सिंगल सेलर लार्ज नंबर ऑफ बायर, लास्ट ईयर पढ़ा है. सो सिंगल सेलर लार्ज नंबर ऑफ बायर, अब मैं अकेली ओनर सेलर हूँ गुड्स बनाकर बेचने वाली, और मेरा प्रोडक्ट जो मैं लॉन्च करती हूँ वो मार्केट में बहुत यूज़फुल है, तो बताओ मेरे बिजनेस की पोजीशन क्या रहेगी? मेरा बिजनेस फ्लरिश करेगा बिकॉज मोनोपोली पावर मेरे पास है. बट मैं ये नहीं रख रही बहुत हाई रेट रख रही हूँ, मैं कस्टमर्स की लेवल देखकर मैंने रेट रखा है ताकि कस्टमर्स अफेक्ट भी ना हो, तो अपने आप वो मेरे प्रोडक्ट्स लेंगे ही लेंगे क्योंकि उन गुड्स का सब्स्टिट्यूट भी नहीं है. तो जब भले ही हम कम रेट में बेचें मगर ज़्यादा सेल होगी तो भी हमारा प्रॉफिट क्या हो जाता है? इंक्रीज हो जाता है. सो दीज पॉइंट्स आर क्लियर. एंड नेक्स्ट टॉपिक इज नीड फॉर वैल्यूएशन ऑफ गुडविल, मीन्स गुडविल को कब कब वैल्यू करते हैं, वैल्यू मतलब कब कब कैलकुलेट करते हैं. तो जो अभी आपने एग्जांपल्स पढ़े थे, जब भी रिकॉन्स्टिट्यूशन होगा तब गुडविल की कैलकुलेशन होगी, मतलब जब भी एग्रीमेंट चेंज होगा तब तब गुडविल की कैलकुलेशन होगी, वैल्यूएशन होगी. ठीक है, ये भी चीज़ क्लियर हो गई. देन नेक्स्ट टॉपिक क्लासिफिकेशन ऑफ गुडविल. क्लासिफिकेशन ऑफ गुडविल मीन्स गुडविल कितने पार्ट्स में क्लासीफाई है. तो गुडविल 2 पार्ट्स में क्लासीफाई है, एक है परचेज्ड गुडविल, एक है सेल्फ जनरेटेड गुडविल. परचेज गुडविल क्या होती है? जैसे मैं कह रही हूँ महक, मुस्कान और लवली, ये तीनों का बिजनेस स्टार्ट है. अब इन तीनों का बिजनेस इन लोगों ने स्टार्ट करा है 10 लाख रुपए से, और इनका बिजनेस आज मैंने 15 लाख रुपए में ख़रीद लिया है. तो ये जो 10 लाख वाला बिजनेस है मैंने 15 लाख में ख़रीदा है, मतलब इनकी मार्केट वैल्यू बढ़ गई है. तो ये जो एक्स्ट्रा वैल्यू है जो इनकी बिजनेस की बढ़ गई है, उस चीज़ को क्या कहा जाता है? परचेज्ड गुडविल. तो परचेज गुडविल मीन्स व्हेन वी आर परचेजिंग द बिजनेस ऑफ एनी अदर बिजनेस एनी फर्म, वी आर परचेजिंग एंड फॉर दैट वी आर पेइंग द अमाउंट. तो डिफरेंस बिटवीन द अमाउंट इन्वेस्टेड बाय देम एंड द एक्चुअल वैल्यू, या फिर एक फॉर्मूला ले सकते हैं डिफरेंस बिटवीन देयर असेट माइनस लाइबिलिटी. तो इनके असेट में से इनकी लाइबिलिटी माइनस कर देंगे तो जो एक्स्ट्रा वैल्यू बची दैट इज़ द गुडविल, उनकी गुडविल की वैल्यू बची है. जैसे मैंने कहा इनने अपना बिजनेस 10 लाख रुपए से चालू करा था, तो उनने 10 लाख रुपए में बहुत सारे असेट्स खरीदे होंगे और बिजनेस चालू करा होगा, आज 15 लाख में बेच रहे हैं, तो ये अब डिफरेंस जो बच रहा है 5 लाख, वो उनकी क्या बन जाएगी? गुडविल. क्लियर दिस? परचेज गुडविल इज क्लियर. देन नेक्स्ट इज सेल्फ जनरेटेड गुडविल. सेल्फ जनरेटेड गुडविल क्या होता है? मैंने अपना बिजनेस चालू करा था 10 लाख रुपए से और आज मेरा बिजनेस की वैल्यू बढ़ गई है, 10 लाख की जगह 15 लाख हो गया, 15 लाख की जगह 20 लाख हो गया. तो ये मैंने खुद अपने बिजनेस की काम कर करके अपनी सेल्फ जनरेशन करी है गुडविल की, तो उस चीज़ को कहा जाता है सेल्फ जनरेटेड गुडविल. मींस अपना बिजनेस खुद स्टार्ट करो और अपने बिजनेस की मार्केट वैल्यू बढ़ाओ. हमने किसी का बिजनेस गुडविल वाला बिजनेस खरीदा नहीं है, खुद अपनी रैपो बनाई है. तो जहाँ हम खुद अपनी रैपो बनाते हैं अपने बिजनेस को स्टार्ट करके, उसको कहा जाता है सेल्फ जनरेटेड गुडविल. ये चीज़ भी समझ में आई, मीनिंग समझ में आया पहले? ठीक है, तो फिर एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट याद रखना जिसका क्वेश्चन पूछा जाता है. सेल्फ जनरेटेड गुडविल विल नेवर बी शोन इन दी बैलेंस शीट. सेल्फ जनरेटेड गुडविल को हम कभी भी बैलेंस शीट में शो नहीं करते. किस रूल के अकॉर्डिंग? AS 26. तो AS 26 मीन्स अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 26 सेज दैट गुडविल विल नेवर बी शोन इन दी बैलेंस शीट बाय द नेम ऑफ गुडविल. और वो कौन सी गुडविल होती है? सेल्फ जनरेटेड गुडविल.
बट परचेज गुडविल, अगर हम किसी का बिजनेस खरीदते हैं, देन दैट गुडविल विल बी शोन इन योर फर्म अकाउंट बाय द नेम ऑफ गुडविल। आ गई चीज समझ में? ये याद रखना, सेल्फ जनरेटेड गुडविल विल नेवर बी शोन इन द बैलेंस शीट, बट परचेज गुडविल विल बी शोन इन द बैलेंस शीट। कीप स्टडिंग।